जो जैसे दो दिन पहले रही ऐसे ही तीसरे दिन रहे लंच से पहले चीफ मिनिस्टर किसी और पोजीशन में होता है, लंच के बाद इसके तौर तरीके बदल जाते हैं तो कल अब नॉर्मल हाल में था ये चीफ मिनिस्टर जो है नॉर्मल तो है ही नहीं और ये देखिए अभी तक इसको ये संदेश नहीं आया बानवे एम एल आए थे पार्लियामेंट में बतीस पर रहे और ये मेरा मानना है ऐसे ही ये चलते रहे हम तो परमात्मा को अरदास करेंगे मुख्यमंत्री यही रह कहीं बदलना दे आप वाले। ये रह गया तो ये बत्तीस से अब दस बारह पर चले भाई आप देखिए कि जाएजिशन इनका तौर तरीका देखिए लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जो हमारा पार्लियामेंट्री सिस्टम है उसमें उसको चीफ मिनिस्टर कहते हैं अगर इनका बिहेवियर एक लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के साथ ऐसा है तो साधारण पंजाबियों को क्या इनसे उम्मीद हो किसान बैठे हुए हैं बॉर्डर्स पर कल मैंने इनको ये ये सजेशन दिया था कि ऑल पार्टी डेलीगेशन जाए या तो इनके पास चला जाए या इनको बुला लीजिए इसकी बात सुन लीजिए लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बनी हुई है चंडीगढ़ चंडीगढ़ में मोहाली में लोगों को जबरदस्त परेशानी ट्रैफिक जैम लग रहे हैं और हमारे किसान हैं आप इनकी बात सुनिए जो सेंटर के साथ इश्यूज हैं सुबह टेकअप करें जो स्टेट के इश्यूज हैं आप खुद अपने एग्रीकल्चर मिनिस्टर को भेजो और उन सभी इश्यूज को आप इनके साथ बात कर इनको घर भेज दिया ना सरकारी कर्मचारी दे आर अपिन नौजवानों ना के पास काम कोई नहीं वो देश छोड़ कर जा रहे इनको फिक्र कुछ नहीं है और मैंने ये पहला मुख्यमंत्री देखा है जो सेल्फ सर्टिफिकेशन करता है कह रहे सबसे जो दो तीन पॉपुलर चीफ मिनिस्टर्स हैं हिंदुस्तान में उनकी खुद की शमूलियत इसने खुद ही कर दी मेरा ख्याल सबसे नकम्बा चीफ मिनिस्टर अगर हिंदुस्तान में होगा तो पंजाब का चीफ मिनिस्टर

ट वालों को तो राहत मिलेगी बाकी राहत इन्होंने ले ली होगी इनिगल कॉलोनी वालों से जो तौर तरीका चल रहा है मैंने कल भी ये बात कही करोड़ों रुपए इन्होंने इकट्ठे किए रह के ये जो ये प्रोजेक्ट्स इन्होंने पिछले तीन चार महीने में मंजूरी दी है करोड़ों रुपए रिश्वत के तौर पर इकट्ठे इस गवर्नमेंट ने किए और फ्लोर पर डिस्कशन करने को किसी बात को तैयार नहीं अल्टीमेटली इनको ये बात अच्छी नहीं लगती मैंने इनको क्वेश्चन किया एक सिख सूबे में मेजोरिटी सिख सूबे में अगर पावन गुरु ग्रंथ साहब की करने वाले लोगों को, हम सिलाखों के पीछे नहीं बेच सकते आपने अभी तक मंजूरी जो की मंजूरी वो अभी तक इसने ढाई साल में नहीं दी उसके बाद लॉरेंस बिश्नोई का जो हाल हुआ मैंने कहा स्पीकर साहब आप तो एक ESI को कह रहे हो एक एस लेवल का आदमी जाता है सीआईएम और अपने फोन से 1 घंटे के इंटरव्यू उसकी करवाते और कोई अभी तक आदमी उस पर एक्शन भी लिया जाता और डिपार्टमेंट जेलस का भी सीएम पंजाब के पास है और पुलिस का भी सो इट्स अ कंप्लीट वे मिनिस्टर को तो खुद ही नहीं पता के चल के सर, ल, कि चल क्या रहा है सर किसान लेकिन जिस ढंग ਦੇ ਨਾਲ ਆਪ ਦੇ ਲੀਡਰ ਅਲੀਗੇਸ਼ਨ ਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕੱਲ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਨਲੀਗਲ ਕਲੋਨੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਂਗਰਸੀ ਅਤੇ ਅਕਾਲੀਆਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਕਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੀ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਰੋਕੇ ਫਿਰ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਢਾਈਆਂ ਸਾਲਾਂ ਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਲੀਗਲ ਕਲੋਨੀਆਂ ਕੱਟੀਆਂ ਨੇ ਐਕਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਤੇ ਉਹਦੀ ਕੰਟਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਵੇਗਾ ਮੈਂ ਤੇ ਸੁਜੈਸਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਵਰੇਜ ਪੈਣ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਹੋਣਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੜਕਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਹੋਣਾ ਉਹਦੇ ਚ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਦਾ ਹੋਣਾ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸੇ ਲਓ ਨਾ नहीगलिया दे देश दुनिया की हर खबर सबसे पहले देखने के लिए फॉलो करें दैनिक सवेरा टीवी यूट्यूब फेसबुक इंस्टाग्राम एक्स और व्हाट्सएप चैनल आरोप